एवरीवन, वेलकम टू कृष्णा पब्लिक स्कूल हाथरस। आज हमारा सेकेंड लेक्चर है क्लास यूकेजी इंग्लिश का, जिसमें हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ ए एम ई। राइट 10 वर्ड्स ऑफ साउंड ए एम ई, मतलब हम लोग वो 10 शब्द पढ़ेंगे जिन्हें बोलने में एम आवाज आती है। आइए देखते हैं कुछ ऐसे शब्दों को। पहला वर्ड है हमारा GAME गेम। दूसरा वर्ड है हमारा NAME नेम। तीसरा वर्ड है हमारा CAME गेम। SAME सेम। BLAME ब्लेम। TAME टेम। LAME लेम। FLAME फ्लेम। FRAME फ्रेम। FAME फेम। तो आइए चलते हैं आपके होमवर्क की ओर। लर्न एंड राइट 10 वर्ड्स ऑफ साउंड AME। अभी थोड़ी देर पहले जो आपको स्क्रीन पर 10 वर्ड्स ऑफ साउंड AME दिखाए गए थे, आपको वो अपनी नोटबुक में लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। थैंक यू क्लास।